हेलो गाइस, आज हम रिव्यू करने वाले हैं अपना एज इट इज रो प्रोटीन, जिसके अंदर है 80% वे प्रोटीन, जिसके साथ हमें फ्री मिला है एक शेकर। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। जो शेकर भी निकाल लो। हाँ, कर दे चालू। वाओ गाइस, आप देख सकते हैं ये है शेकर, हमारा पे प्रोटीन। पहले हम अपना शेकर दिखा देते हैं आपको कैसा है। तो गाइस, ये है एक छोटा सा शेकर, जिसके अंदर आपको मिलता है एक मिक्सिंग बॉल एंड एक स्कूप। तो गाइस, ये था हमारा शेकर और ये हमारा वे प्रोटीन, जिसके अंदर 80% वे प्रोटीन है कॉन्सेंट्रेट। ये एज इट इज एक अमेरिकन ब्रांड है, जिसे इंडिया इंपोर्ट करा के अपनी पैकेजिंग में बेचती है। एकदम जेन्युइन प्रोडक्ट है। अगर जो इसे लेना चाहता है वो आराम से इसकी ओरिजिनल साइट से ले, कोई और साइट से ना ले। चल गाइज, आप इसकी ऑफिशियल साइट से ले सकते हैं इजीली, आपको 2-3 दिन के अंदर ही मिल जाएगा। अब आपको मैं इसका वो दिखाता हूँ, न्यूट्रिशन फैक्ट्स। सो गाइज, इसके पर स्कूप में सर्विंग में 30 ग्राम से, जिसके अंदर आपको मिलता है 24 ग्राम प्रोटीन, 24 ग्राम प्रोटीन एंड 2.5 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स। एंड इसमें कोई शुगर नहीं है, कोई डाइटरी फाइबर्स नहीं है। टोटल फैट इसके अंदर 1.5 ग्राम है। क्योंकि गाइज, ये हमारे एक रॉ वे प्रोटीन है, जो एकदम फ्री हमारे जो भी एडिटिव्स होते हैं एकदम फ्री है। तो ये बहुत ही बेस्ट प्रोटीन है, आप देख सकते हैं बस। तो ये गाइस देखिए, हमारे अमेरिकन ब्रांड है, क्योंकि ये मेड इन अमेरिका में होता है, इसे इंडिया इंपोर्ट कराता है। और ये बार कोड भी दिया गया है यहाँ पे। इसकी हम एक बार डेट वेट देख लेते हैं। गाइस, की डेट आप देख सकते हैं। पैकेजिंग कब हुआ है? ये हुआ है आपका जुलाई 2018 में, मतलब बिल्कुल लेटेस्ट है ये, इसी का है। और इसका एमआरपी देख सकते हैं 1599। और जो हमें इसकी ऑफिशियल साइट पे मिला है, हमें मिला है 1300 रुपीज में, जिसके साथ हमें एक शेकर भी फ्री मिला है। तो गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अभी क्यों थैंक्स कर रहा है? अरे और क्या दिखाएगा? शेकर की शेप अच्छी लग रही है काफी। कैसा शेकर है? जेनुइन शेकर, प्यारा सा मीठा सा। ये लटकाने के लिए है, ये भी ये मिक्सिंग वाला है। एक बार दिखाइए दोबारा इधर। चलो। सो गाइज, कई लोग सोचते हैं इसका यूज कैसे करते हैं। सर गाइज, ये हमारी एक मिक्सिंग बॉल है, इसको हम अपने प्रोटीन के साथ ऐसे करके मिक्स कर सकते हैं, जिससे हमारे प्रोटीन के अंदर जो लम्स रह जाते हैं वो हम इससे इजीली हम खत्म कर सकते हैं। तो गाइज देखिए, इसका ये वक्त मिक्सिंग बॉल।